कौन सा फल फ्रिज में रखने से जहर बन जाता है? जवाब है तरबूज। नबी पाक ने जिस्म के किस हिस्से पर थप्पड़ मारने से मना फरमाया है? जवाब है मुंह पर। सबसे ज्यादा जलजले किस मुल्क में आते हैं? जापान में आते हैं। हजरत दाऊद कितने दिन सजदे में रहे? 40 दिन।